नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी मित्रों का एमके इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, जो आज का विषय है हमारा ये गाड़ी का डेक है, जिसको कि आज हम रिपेयर करने वाले हैं। ये 4440 एसी में है, डबल एसी में। और दोस्तों, बताना चाहता हूँ कि इसमें जो प्रॉब्लम है, वैसे तो आपने कई वीडियो देख रखे होंगे इस तरह के, लेकिन जो इसमें प्रॉब्लम है वो मैं आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा कि इस तरह के प्रॉब्लम में जो है कौन सा स्पेयर पार्ट्स ख़राब होता है और निश्चिंत पूर्वक जो है आप उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो है, मैंने ये गाड़ी का डेक है, तो गाड़ी में बैटरी होता है, तो बैटरी के ऊपर में ये 12 वोल्ट पे चलता है। और हमारे शॉप पे जो है इसको रिपेयर करने के लिए कुछ जुगाड़ होना चाहिए, तो हमने ये 3 एम्पियर का जो है ट्रांसफार्मर को एडेप्टर बना दिया है रेक्टिफायर का ब्रिज के साथ में कैपेसिटर लगा करके। और इससे हमारा आउटपुट जो है 12 वोल्ट डीसी 12 वोल्ट निकल रहा है यहाँ से। तो इसको हम चेक करके दिखाते हैं कि आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या है। और इस प्रॉब्लम में हमें क्या करना चाहिए, तो इसको चेक करने के लिए मैंने एक छोटा सा 4 इंच का जो है स्पीकर ले लिया है बॉक्स के साथ में। और इसका सप्लाई स्विच यहाँ पे दे रखा है, तो इसको हम ऑन कर देते हैं। ऑन करने के बाद दोस्तों, इसमें देखिए FM चैनल पकड़ रखा है। ये FM इसमें पकड़ रखा है। इसका जो है FM का वॉल्यूम जो है 50 है, आप देख सकते हैं। और ये इसका वॉल्यूम कंट्रोल दे रखा है, जिससे कि हम वॉल्यूम कम ज़्यादा करते हैं, साउंड कम ज़्यादा करते हैं। तो हमने इसको फुल कर दिया है, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं है। इसका 2 ऐसी होता है और दोनों ऐसी का अलग अलग वायर है, आप देख सकते हैं। तो एक ऐसी का मैंने चेक कर लिया, इसमें कोई साउंड नहीं है। और इसके साथ में मेरे को दूसरा भी एक स्पीकर का वायर दे रखा है, उसको भी चेक कर लेता हूं मैं। ये आप देख सकते हैं, दोनों में से कोई भी ऐसी में साउंड नहीं है, जबकि हमारा ये वॉल्यूम जो है कंट्रोल फुल पे है। और ये वॉल्यूम पैनल से भी जो है डिजिट 50 पे है, यानी कि इसमें जो है अब साउंड का प्रॉब्लम है। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए, तो मैं अभी इसको खोलता हूं और देखता हूं कि इसके अंदर में आखिर क्या प्रॉब्लम है। तो आप देख सकते हैं, ये इसका जो है एम्पलीफाई किट है। इसमें 2 ऐसी लगा हुआ है 4440 का। तो इस सिचुएशन में दोस्तों, हमें सबसे पहले वॉल्यूम के ऊपर जो ग्रिड का पिन है उसके ऊपर क्लिक करके देखना पड़ेगा जो क्लिकिंग आ रही है कि नहीं। कोई क्लिकिंग नहीं आ रही है, दोनों में से किसी पे भी नहीं। डबल कोर का वॉल्यूम लगा हुआ है इसमें 100K का। तो बीच वाला जो होता है ग्रिड होता है, और जो ये इसमें से पैनल ब्लूटूथ पैनल से जो आता है 2, वो नॉन ग्रिड होता है। और जो हमारा एक पिन बचा है वॉल्यूम में, वो होता है अर्थ का, यानी माइनस का। तो मैं जहां तक देख पा रहा हूं दोस्तों, इसमें आप भी देखेंगे कि यहां जो है ये डिस्कनेक्ट है, जला पड़ा है। ये आप देख सकते हैं, ये जला पड़ा है, यानी कि एसी के ऊपर में जो है सप्लाई नहीं जा रही है। तो सबसे पहले हम इस किट को ओपन करेंगे कैबिनेट से, स्विच ऑफ कर देते हैं। सप्लाई ऑफ करके हम इसका पहले एम्पलीफाई किट को खोलेंगे। अब जबकि हमने एम्पलीफाई किट खोल लिया है, तो अब हमें इसमें सप्लाई चेक करना पड़ेगा। जो डीसी सप्लाई हमारा 12 वोल्ट ऐसी पे पहुंच रहा कि नहीं पहुंच रहा, उसके लिए हमें डीसी 10 वोल्ट पे दे देना है मीटर को। और स्विच ऑन करके हम एक बार इसका सप्लाई चेक करते हैं। पैनल में लाइट आ गया है, देख सकते हैं आप।
अब हमें आईसी के ऊपर सप्लाई जा रहा कि नहीं जा रहा, हमें वो पता करना है। मेन कैपेसिटर जो है इसका, उस पे हमारा सप्लाई आ रहा है। यहाँ इस एसी पे पॉजिटिव सप्लाई नहीं पहुँच रही है, क्योंकि इसका जो है जम्फर जो पॉजिटिव से दिया हुआ रहता है वो टूटा पड़ा है। आपको पहले मैंने दिखाया था आगे साइड से। और इस एसी पे जो है सप्लाई मेरा जा रहा है और इस एसी पे हमारा सप्लाई नहीं जा रहा है। यानी कि ये एसी तो ख़राब है ही, लेकिन ये एसी हमें ख़राब है कि नहीं है वो हमें ये जला पड़ा है, इससे हमें मालूम पड़ता है कि ये अगर जला हुआ है, सप्लाई इसका शॉर्ट है, तो इसका मतलब ये भी एसी हमें ख़राब ही होगा, जब भी जो है इस तरह से शॉर्टिंग हुआ है। तो सबसे पहले हम इस सिचुएशन में दोस्तों इसका एसी चेंज करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि जो मेरा साउंड का प्रॉब्लम है वो ठीक हुआ या नहीं। ऐसे निकालने के लिए सर्वोत्तम ये वायर होता है, कॉपर वायर, जो कि मार्केट में मिल जाएगा आपको। और अगर आपके पास में उपलब्ध नहीं है तो इसका भी एक जुगाड़ है, जो कोई 1.5 mm 2.5 mm का जो वायर कॉपर का है आपके पास, तो उसको जो है आप ये सोल्डिंग रंगा निकालने के लिए यूज कर सकते हैं, उससे भी आसानी से निकल जाएगा। दोस्तों एसी लगाने के बाद थोड़ा सा हम इसका थिनर से जो है पिन को साफ कर देंगे। इससे क्या होगा, जो एक दूसरे से अर्थिंग नहीं पकड़ेगा और मेरा एसी का लाइफ लंबा रहेगा, जल्दी शॉर्टिंग नहीं आएगा। तो ये चीज़ का खास करके ध्यान रखें। तो आप देख सकते हैं मैंने कम्प्लीटली इसमें एसी लगा दिया है, एकदम नए के माफिक लग रहा है, पता भी नहीं चल रहा कि हमने इसमें एसी चेंज किया है। और इसी तरह से काम का फिनिशिंग होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं। चलिए, अब एक प्रॉब्लम है इसमें, जो हमने देखा था कि इसका एक एसी का सप्लाई डिस्कनेक्ट हो गया था। उसको हम क्या करेंगे, एक वायर लेकर के उसको भी कनेक्ट कर देंगे और इसको चेक करके देखते हैं कि हमारा जो साउंड का प्रॉब्लम था वो ठीक हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया जो है इसका साउंड हो गया। मैं गाना नहीं सुना सकता क्योंकि कॉपीराइट का दावा आ जाएगा दोस्तों। अब मैं दूसरा सेक्शन भी चेक कर लेता हूँ, जो हमारा एक ये आप देख सकते हैं, ये भी सेक्शन इसका काम कर रहा है। यानी कि इस तरह के प्रॉब्लम में हमारा यही दोनों आईसी खराब होता है। आप इसको चेंज कर देंगे तो Bluetooth mode, MUX mode। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कमेंट्स जरूर करें और मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों।